अस्सलामुअलैकुम। ये हैं अमेजिंग हुज़ैफ़ा जो सुबह 6 बजे से उठ के बैठे हुए हैं। और इन्होंने क्या किया है, इन्होंने आज जो है वो नाश्ते में हमारे पैनकेक्स बनने थे, तो इन्होंने मेरे साथ जो है वो बैटर बनवाया और बैटर बनवा के पूरा जो है ना उन्होंने पैनकेक्स बनवाए मेरे साथ। और फिर जब ये ना असल में उसको घुमा रहे थे, राउंड राउंड घुमाने में ना बड़ा मज़ा आ रहा था इसको। तो ये घुमाया जा रहा था, घुमाया जा रहा था। जब मैंने लास्ट पैनकेक बनाने के लिए डाला ना, तो इसने जो है ना वो चीखना मचाया है कि इसके बाबा भी जो है वो आ गए कि भाई क्या हो गया, ये एकदम से इतना क्यों चीख रहा है। तो फिर वो उनको बताया गया कि जी ये इन्होंने जो है वो सारा बैटर डाल दिया, अब कुछ गोल गोल करने के लिए नहीं है। तो फिर जो है वो खैर फिर इन्होंने भी पैनकेक खाया, इनका बच गया था। इन्होंने पहनी हुई है डायनो वाली शर्ट और इसका जो ना वो साइड पे है डिज़ाइन, दिखाओ हो सके, ये देखें ये साइड पे डिज़ाइन है। तो ये मैं जब भी इसको शर्ट पहनाते ना, अब तो खैर छोटी हो गई, तो छोटी भी नहीं थोड़ी सी छोटी हो गई, तो ये क्या करता है इसको खींच खींच के ना सेंटर में लाता रहता है। इसको समझ नहीं आता कि ये जो है वो डिज़ाइन जो है वो साइड पे बना हुआ है। सो ये कुछ ऑटिज़म से। अच्छा जी, इस वक्त बजे हैं कुछ 10, ये है 10:15 और ये इनका चल रहा है टीवी। और ये एज़ यूजुअल इन्होंने सुबह उठने के साथ ही जो है सब सामान फैला लिया और ये इनकी शुरू हो गई स्विंगिंग। ये ज़रा मोबाइल में इस तरह कर लेती हूँ ताकि इनकी स्विंगिंग जो है वो आपको नज़र आ जाए। और ये साथ में इनका यहाँ पर ये रखा हुआ है। और जी मैं बात कर रही थी हेयरिंग टेस्ट की। तो लास्ट व्लॉग में मैंने कहा था कि हेयरिंग टेस्ट के बारे में आप लोगों को बताऊंगी हुज़ैफ़ा के। तो हुज़ैफ़ा का जो मतलब मैंने और भी पेरेंट्स से बात की थी इस सिलसिले में, तो उन्होंने भी सारे अपने बताए एक्सपीरियंसेस। तो सबका ही कहना था कि ये जो टेस्ट है ये वाकई में बहुत मुश्किल है। अच्छा, इसमें होता ये है कि बच्चे को जो है वो नेचुरल नींद सोना होगा, वहाँ पर जाके क्लिनिक में जो भी उनका क्लिनिक है या ऑफिस वगैरह जो भी है वहाँ पर जाके उसको नेचुरल नींद सोना होगा। और फिर वो चिप्स वगैरह पूरी सेट करके, और जैसे आपने शायद कहीं ईसीजी वगैरह में देखा, क्लिप्स वगैरह जो है ना वो लगाते हैं और पूरा फिर उससे जो है वो मॉनिटर करते हैं। तो वो सेट करेंगे। और अब इन बच्चों के सेंसेस इतने शार्प होते हैं कि जैसे ही वो चीज़ें सब लगती हैं या जाके ये उधर उनको लिटाया जाता है या सोते हुए भी, इवन इसको लिटाया था मैंने जाके, तो ये फ़ौरन उठ जाते हैं और ये देखने लग जाते हैं कि भाई क्या कहाँ आ गए हम। तो इनकी एक बस उनको ये पता होता है कि जहाँ पर ये कंफर्टेबल होते हैं बस वहीं पर होते हैं, बाकी उसके अलावा आप लाख जो है वो कोशिश कर लें इनको बिठाने की और इनको जो है वो हैंडल करने की, ये नहीं होंगे। सो कुछ नॉर्मल बच्चे भी ऐसे होते हैं जो कि ऑटिस्टिक नहीं होते हैं, उनके साथ भी ये प्रॉब्लम्स होती हैं। बट ऑटिज़म का शिकार बच्चे को क्योंकि हम समझा नहीं सकते। और दूसरा ये है कि नॉन वर्बल ऑटिज़म का शिकार है, तो नॉन वर्बल में ये है कि ये हमारी बात को बहुत हद तक नहीं समझता है। तो खैर प्रॉब्लम कहाँ से स्टार्ट करूँ। अच्छा जी, सबसे पहले जब डॉक्टर ने हमको ये हेयरिंग का टेस्ट लिख कर दिया तो मैंने जो है वो कॉल की एक कराची के जो तकरीबन नंबर 1 हॉस्पिटल है वहाँ पर मैंने कॉल की और मैंने उनसे पूछा, तो उन्होंने कहा कि तकरीबन 2-3 महीने का जो है वो टाइम आपको दिया जाएगा और आपको एक अपॉइंटमेंट दिया जाएगा हाफ़ एन आवर का, जिसमें कि ये सारा परफॉर्म करवाना होगा आपको टेस्ट। और अगर आपका बच्चा नहीं सोता है तो फिर जो है वो आपको नेक्स्ट अपॉइंटमेंट दिया जाएगा। तो खैर वो मुझे बहुत मुश्किल लगा। फिर मैंने 2-3 और हॉस्पिटल्स में चेक किया, तो उन्होंने कहा कि आप आ जाएं और आके फिर जो है ना वो सब आपको बताया जाएगा। वहाँ पर भी यही सिलसिला था। अच्छा खैर फिर एक और जगह पे मेरे हस्बैंड ने अपॉइंटमेंट वगैरह सब लिया इसका, और इसका अपॉइंटमेंट था आई गेस 3 बजे जो है उन्होंने कहा था कि डॉक्टर आएंगे।
तो क्योंकि ये दोपहर को सो जाया करता था तो हमारा ख्याल था कि ये करवा लेगा आराम से टेस्ट, और हम बड़े कॉन्फिडेंट थे, और हम बड़े जो है ना, वो दिन उसके बाबा ने छुट्टी की थी और हमें जो है, क्योंकि उन्होंने लेके जाना था इतनी दूर हम दोनों को। तो खैर फिर सुबह से उठ के जो है वो जनाब ये उठ गए थे अपने नॉर्मल टाइम पे, और हमने जो है बड़ी इसके लिए कोशिशें वगैरह शुरू कर दी और तैयारी शुरू कर दी, और तकरीबन जो है वो हम निकल गए टाइम पे। और टाइम पे निकलने के बाद हमने वहाँ पहुँचे तो उन्होंने जो है वो टेस्ट के लिए हमें कुछ गाइडेंस वगैरह प्रोवाइड की, और हमें जो है वो एक रूम में जाके बिठा दिया। खैर जब इसका टाइम आया, मैंने इसको जाके, ये सो गया था, काफ़ी अच्छी नींद में सो गया था ये। जैसे ही मैंने जाके उसको उनके बेड पे लिटाया, और डॉक्टर साहब ने जो है वो अपनी उठ के देखा कि भाई अच्छा चिप्स वगैरह सेट करनी शुरू की, ये उठ के बैठ गया और से सारा कुछ उतार के फेंक दिया, और रोने लग गया, चीखने लग गया। ये बहुत छोटा था, आई थिंक 2.5 साल का था उस वक्त। तो 2.5 साल का बच्चा तो वैसे भी 2.5 पौने 3 साल का होगा। तो खैर फिर जो है वो टेस्ट, हम काफ़ी देर इसको बहलाते रहे वहाँ पे, लेकिन उसने वो टेस्ट नहीं दिया। फिर उन्होंने हमें दूसरा अपॉइंटमेंट दिया। दूसरा अपॉइंटमेंट में भी यही हुआ कि ये उठ गया और फिर नहीं सोया और टेस्ट नहीं हो सका। फिर मैंने एक और हॉस्पिटल में ईएनटी के पास गई, और वहाँ पर खैर पूरा एक 2 इनकी अपॉइंटमेंट्स ली थी मैंने, या 1 ली थी, मुझे याद नहीं है। तो फिर वहाँ पर ईएनटी को दिखा के फिर उन्होंने जो है वो मुझे पूरा गाइड किया, और पूरा अच्छी तरह से इसका कान भी उन्होंने चेक किए, और सब जो है वो चेकिंग वगैरह करने के बाद उन्होंने लिख कर दिया। और उन्होंने ये कहा कि अगर ये नहीं इसमें होता है नेचुरल तरीके से, अगर ये नहीं होता है तो फिर हम इसको सेडेट कर देंगे, यानी कि नशा इसको दिया जाएगा और इसको बेहोश करके फिर कर देंगे। लेकिन फ़र्स्ट ट्राई तो आपको नेचुरल स्लीप की करनी ही होगी। तो बहरहाल फिर ये है कि हम वहाँ पर गए, और नहीं, हम नहीं, मैं खुद गई। फिर मैंने जो है ना वो काफ़ी हद तक नेट पे सर्च कर लिया था काफ़ी लोगों के बारे में। तो फिर मैं वहाँ पर मैंने इसको रात 12 बजे जगाया, 12 बजे तक जगाया, और सुबह जो है वो 5 बजे मैंने इसको फिर से उठा लिया, और फिर ये मेरे साथ जो है वो फिरता रहा आराम से। 9 बजे तक तो ये फिरता रहा, जब तक इसके फादर जो है वो घर पे थे। खैर उसके बाद जब उसके बाबा चले गए तो फिर इसका जो है ना, उसका कुछ इंटरेस्ट समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि उसके बाद ही सो जाया करता था। अमूमन के अपने अब्बा को भेजा इन्होंने और फिर ही सो गए। तो फिर बड़ी मुश्किल से मैंने इसको जो है वो 1 बजे तक जगाया है। इस दौरान सब ने ही कोशिशें की कि इसको जगाए रखें। फिर ये नींद से काफ़ी हद तक बेहाल हो गया था। अच्छा, मैं रक्षा करके पहुंची हॉस्पिटल। रक्षे में इसको तंग करती थी, कभी इसका कैप उतार रही थी, कैप उतारने से इधर डिस्ट्रैक्ट हो रहा था ये, और फ़ौरन से अपना कैप ले रहा था। कभी इसकी गाड़ी जो इसने पकड़ी हुई थी हाथ में ये तो खैर बचपन से ही इसका है, कोई ना कोई गाड़ी, कोई ना कोई ब्लॉक हाथ में लेकर इसको चलना होता है। तो फिर वहाँ पर हम जो है वो पहुँचे, तो वहाँ पर एक और 2 ख़वातीन थी, यानी कि वो भी अपने बच्चे को लेकर आई हुई थी। तो उनके पास जो है वो एक दवाई थी, उन्होंने उसको, बड़ी मशहूर किस्म की दवाई है, मैं नाम नहीं लूँगी यहाँ पे वरना सब लोग जो है वो मुझे करना शुरू कर देंगे, भैया आपने बच्चे को ये दवाई क्यों दी। तो खैर वो उन्होंने ख़ुद भी जो है वो अपने बच्चे को भी पानी में डाल के दे दी थोड़ी सी, और थोड़ी सी भी मैंने भी उनसे कहा, मैंने कहा मुझे भी दे दें। खैर फिर मैं इसको वहाँ पे लेकर जब पहुँची उसमें रूम के अंदर, तो मैंने इसको लिटाया, मतलब ये सो गया था। फिर उन्होंने मुझे बुलाया, मैंने उनको जाके काउंटर पे बता दिया कि जी मेरा बच्चा सो चुका है और मुझे आप टाइम दे दो। तो उन्होंने कहा 5 मिनट्स में आपको बुलाते हैं क्योंकि उनकी आई थिंक जो सब डॉक्टर्स और अटेंडेंट्स जो भी टेक्नीशियंस वगैरह थे, वो आई थिंक उसके लिए गए हुए थे लंच के लिए। वो लोग लंच से वापस आए हैं, तो 5 मिनट्स में उन्होंने मुझे बुला लिया। मैंने जाके इसको वहाँ पर लिटाया और ये सो चुका था, और उन्होंने इसके ऊपर ब्लैंकेट दे दिया, और क्योंकि वहाँ पर ठंड हो रही थी, एसी चला हुआ था काफ़ी, ब्लैंकेट उसके ऊपर दे दिया। ये नहीं हिला। मैं तो इस इंतज़ार में थी, मैंने कहा अभी ये मछली की तरह तड़प के जो है ना वो यहाँ से उठेगा और भागना शुरू कर देगा, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि फिर उन्होंने चिप्स वगैरह सेट करनी शुरू कर दी। फिर उन्होंने मुझे कहा कि आप बाहर वेट कीजिए, जब हो जाएगा टेस्ट तो हम आपको बुलाएंगे। और बाहर भी मैं निकली तो मैं बेयकीनी की कैफियत में थी, मुझे लग रहा था अभी ये बुलाएंगे और मुझे हुज़ैफ़ा को वापस कर देंगे, लेकिन ये नहीं सो रहा। बट 5 मिनट्स गुजरे, फिर 10 मिनट्स गुजरे, फिर 15 मिनट्स गुजरे,
फिर उन्होंने तकरीबन 20 मिनट्स के बाद मुझे बुलाया कि हुज़ैफ़ा को अब आप ले जा सकती हैं। बहरहाल फिर वहाँ से मैंने उनको, अच्छा उनका तरीक़ाकार ये था जहाँ से मैंने करवाया था कि जी जब आप टेस्ट करवा लें तो फिर आप पेमेंट करेंगी। तो फिर मैंने उनको पेमेंट की और पेमेंट करने के बाद फिर मैं बस घर आ गई। और फिर उसके बाद जो है वो जब रिपोर्ट मिली तो उन्होंने बताया कि इसको जो है माइल्ड, एक तरफ एक कान से माइल्ड जो है वो है प्रॉब्लम, और एक कान से मॉडरेट, यानी एक कान से 30%, दूसरे कान से एटलीस्ट 40-50% जो है वो इसको सुनाई नहीं देता है। तो खैर फिर जो है वो डॉक्टर के पास रिपोर्ट लेके गई तो उन्होंने जो है मुझे बड़ी सुकून के साथ ये कह दिया कि जी आपको तो कोई ख़ास इसमें प्रॉब्लम है ही नहीं। अच्छा जी, उन्होंने कहा कि कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं है, आप जो है वो इसको हेयरिंग एड लगवाएं, और हेयरिंग एड लगवाने के बाद जो है वो इसको कुछ अर्से तक ट्रेनिंग करवाएं, स्पीच थेरेपी करवाएं, और फिर जो है वो इंशाल्लाह ये बोलना शुरू कर देगा। और आपको नॉर्मल स्कूल्स में जिस तरह से होता है, या आप जिस भी तरह से इसकी स्कूलिंग कंटिन्यू करना चाहें आप करवा सकती हैं। उन्होंने मुझे बड़ा मतलब उस तरह से जो है वो बोला लाइटली, कि मुझे लगा कि हाँ वाकई में शायद ऐसा ही होगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ना तो इसने जो है वो हेयरिंग एड लगवाई और ना ही जो है वो स्पीच, खैर मैंने स्पीच थेरेपी तो स्टार्ट करवा दी थी,